आज के टॉपिक में हम पढ़ेंगे ब्रीथ साउंड्स। ठीक है, ब्रीथ साउंड्स एम्स नॉर्सेट के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, क्योंकि इनके छोटे छोटे पॉइंट्स में से जो क्वेश्चन बनते हैं ना, वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो जाते हैं हमारे लिए। तो पहला जो ब्रीथ साउंड होगा हमारा एबनॉर्मल। ठीक है, ये नॉर्मल साउंड नहीं है, एबनॉर्मल है। तो एबनॉर्मल जो साउंड होता है वो है रोंकाई। रोंकाई एक लो पिच ब्रीथ साउंड होता है। कैरेक्टरिस्टिक इसके याद रखने होंगे। ठीक है, रोंकाई एक लो पिच ब्रीथ साउंड है और रोंकाई लार्जर एयरवेज में ही प्रेजेंट होता है। ठीक है, और साथ ही साथ ऑब्स्ट्रक्शन और फ्लूइड एक्यूमुलेशन इन द लार्जर एयरवेज। ठीक है, जो लार्ज एयरवेज होते हैं वहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है और फ्लूइड एक्यूमुलेट हो जाता है, जिसकी वजह से लो पिच साउंड सुनाई देता है जब फिजिशियन लंग्स पे ऑस्कल्टेशन करते हैं, जिसको हम बोलते हैं रोंकाई। और रोंकाई कंडीशन कब क्रिएट होती है? जब पेशेंट को सीओपीडी या निमोनिया होता है, उस टाइम पे रोंकाई साउंड हमें हियरिंग होती है ऑस्कल्टेशन के टाइम में। ठीक है, अब सेकंड आ गया है क्रैकल्स। अब क्रैकल्स कब आते हैं लंग्स में? क्रैकल्स का जो कैरेक्टर है वो हाई पिच ब्रीथ साउंड है, ये याद रखना है। काफ़ी बार क्वेश्चन में यही आता है कि हाई पिच ब्रीथ साउंड या क्रैकल आ जाएगा, क्रैकल का कैसा कैरेक्टर है? उसका एक हाई पिच ब्रीथ साउंड होता है, स्मॉलर एयरवेज को फ्लूइड के साथ ब्लॉक कर देता है, जिसके वजह से क्रैकल्स आते हैं। और ये कंडीशन देखी गई है निमोनिया में और हार्ट फेलियर में। हार्ट फेलियर के और निमोनिया के कंडीशन में क्रैकल्स सुनाई देते हैं। ठीक है, अब थर्ड है वीजिंग। वीजिंग बहुत ही मोस्ट कॉमन वर्ड है जो आपने भी सुना होगा डेली लाइफ रूटीन में। वीजिंग वीजिंग क्या है? जो ब्रोंकियल ट्यूब्स होती हैं, जो लंग से तो दो पार्ट में डिवाइड होती हैं ब्रोंकियल ट्यूब्स, वो जो ट्यूब्स होती हैं वो ब्रोंकियल ट्यूब्स कहलाती है और वो इन्फ्लेम्ड हो जाती है और नैरो हो जाती है। जहाँ पे इन्फ्लेमेशन होगी वहाँ पे स्वेलिंग तो ज़रूर प्रेजेंट होगी और रेडनेस भी प्रेजेंट होगी। तो इन्फ्लेमेशन होने की वजह से वो जो ब्रोंकियल ट्यूब है वो नैरो हो जाती है, और नैरो होने के बाद जो साउंड है वो वीजिंग क्रिएट होती है। विस्लिंग साउंड, एक सीटी जैसी आवाज़ आएगी, वो है विस्लिंग साउंड, जो कि ब्रोंकाई को इफ़ेक्ट करती है। अब ये कंडीशन कब देखी जाती है? वीजिंग अस्थमा वाले पेशेंट को और ब्रोंकाइटिस वाले पेशेंट को होती है। ठीक है, अस्थमा और ब्रोंकाइटिस में वीजिंग ज़रूर होगी। ठीक है, ओके। अब फोर्थ है स्ट्राइडर। स्ट्राइडर जो कंडीशन है जिसको हम कॉमन लैंग्वेज में नॉइज़ी ब्रीथिंग भी बोलते हैं। ठीक है, स्ट्राइडर और नॉइज़ी ब्रीथिंग जो है गले को अफेक्ट करती है, जिसमें कि अपर रेस्पिरेटरी एयरवे जो होता है ओवर द ट्रेकिया, वहाँ पे कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगी, फॉरेन बॉडी ऑब्जेक्ट ऑब्स्ट्रक्ट हो जाएगा, जिसकी वजह से नॉइज़ी ब्रीथिंग होगी और जिसको हम बोलेंगे स्ट्राइडर। ठीक है, और स्ट्राइडर है उसकी जो क्वालिटी है वो होती है हाई पिच। हाई पिच की विस्लिंग साउंड होती है, जैसे कि क्राउप एक ऐसी कंडीशन है जिसमें हमें स्ट्राइडर देखना होता है। और एपिग्लॉटिस आपने सुना ही होगा। एपिग्लॉटिस में जब इन्फ्लेमेशन हो जाती है तो वो एपिग्लॉटिटाइटिस हो जाता है, जिसको कि बोलते हैं इन्फ्लेमेशन ऑफ दी एपिग्लॉटिस। उसमें स्ट्राइडर की कंडीशन देखी जाती है। अब तो ये कंप्लीट हो गया है आपका ब्रीथ साउंड। नेक्स्ट वीडियो में मैं दूसरा टॉपिक लेके आऊँगी आपके लिए। ओके, गुड बाय एंड टेक केयर एंड थैंक यू सो मच। आपने वीडियो को एंड तक देखा। चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना। नॉर्थ सेट के लिए जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो मैं आपके लिए लेकर आऊँगी। ओके, थैंक यू सो मच एंड गुड बाय एंड टेक केयर।